आइए सुनते हैं योगेश मित्तल द्वारा लिखी ये कहानी चूहे बिल्ली की शादी। विंध्याचल पर्वत श्रृंखला में शिप्रा नदी के किनारे एक बहुत सुंदर मंगलवन था। मंगलवन में हर तरफ मंगल ही मंगल था। उस वन में शेर, चीता, बाघ, तेंदुआ जैसा एक भी प्राणी नहीं था। उस वन में अप्पू हाथी का राज चलता था। अप्पू हाथी को गन्ने और केले बहुत पसंद थे और मंगलवन के साथ ही गन्नों का एक बड़ा खेत था तथा केलों के वृक्ष तो मंगलवन में भी बहुत थे। अप्पू हाथी की पत्नी अप्पी रानी बहुत ही धार्मिक स्वभाव की थी। एक दिन उसने एक भेड़िए को एक खरगोश के पीछे दौड़ते देखा तो एकदम उदास हो गई। उसने ये तो ध्यान नहीं दिया कि खरगोश कुलांचे भरता, छलांगे मारता कितनी तेजी से दौड़ रहा है। उसे लगा भेड़िया सुंदर सुंदर प्यारे प्यारे खरगोश को खा जाएगा। दुखी हो अप्पी रानी ने अप्पू राजा से कहा, सुनो जी, तुम इस मंगलवन के राजा हो और तुम किसी जानवर को नहीं खाते तो तुम्हारे राज्य में कोई जानवर दूसरे जानवर को खाए, ये तो ठीक नहीं। सही बात है, अप्पू हाथी ने पत्नी की हाँ में हाँ मिलाई। तो फिर मंगलवन के सभी जानवरों की एक सभा बुलाकर घोषणा करवा दो कि हमारे मंगलवन में कोई जानवर किसी दूसरे जानवर को नहीं खाएगा। अप्पी रानी ने कहा, ठीक है। अप्पू हाथी ने फौरन ही डुगडुग बंदर को बुलाया और उसे आदेश दिया कि तुम और तुम्हारे सभी दोस्त सारे मंगलवन के जानवरों को खबर कर दो, कल सुबह सूरज आसमान से जैसे ही 2 बलिष्ठ ऊपर आए, सारे जानवर शिप्रा नदी के पास वाले मैदान में इकट्ठा हो जाए। डुगडुग बंदर ने अपने सभी दोस्तों को ये खबर दी और सभी बंदरों ने आनन फानन में ये खबर सभी जानवरों तक पहुंचा दी। अगले दिन जैसे ही सूरज पूरब से उगकर कुछ ऊपर आया, सारे जानवर शिप्रा नदी के किनारे मैदान में इकट्ठा हो गए। अप्पू राजा जब शान से अपनी सूंड हिलाते आए तो सभी जानवरों ने अप्पू राजा की जय जयकार की। अप्पू हाथी ने सभी जानवरों पर निगाह डाली और सूंड ऊपर से नीचे हिलाकर सबको बैठ जाने का संकेत दिया। फिर गंभीर स्वर में कहना आरंभ किया, प्यारे मित्रों, हमारा मंगलवन बहुत सुंदर है। इसकी सुंदरता में और भी 4 चांद लग जाए यदि हम सब मिलजुल कर रहे, कोई किसी से दुश्मनी न रखे। इसलिए हमने ये फैसला किया है कि आज से बल्कि अभी से हमारे मंगलवन में कोई भी जानवर किसी दूसरे जानवर को अपना भोजन नहीं बनाएगा। सभी जानवर कंदमूल, फल, सब्जी, घास आदि से अपना पेट भरेंगे। ये अन्याय है। सबसे आगे बैठे भेड़िए के झुंड में से एक भेड़िया बोला तो अप्पू राजा ने गुस्से से अपना पैर पटका। अप्पू हाथी के भारी भरकम पैर की धमक से धूल उड़ी भेड़िए की आंखों में घुस गई और वो एकदम अंधा सा हो गया और डर के मारे चिल्लाया, सही न्याय है, सही न्याय है। एक भेड़िया चिल्लाया तो सभी भेड़िया चिल्लाए, सही न्याय है, सही न्याय है। अगले ही पल लोमड़ी, सियार तथा कुत्ते आदि भी जोर जोर से चिल्लाए, सही न्याय है। जानवरों की उस सभा में बाकी सब तो जानवर तो बहुतायत में आए थे, लेकिन बिल्लियों की ओर से एक ही बिल्ली किटी आई थी और चूहों की ओर से भी सिर्फ एक ही चूहा पिंटू आया था। और किट्टू और पिंटू का ध्यान अप्पू राजा के भाषण की ओर नहीं था, वो एक दूसरे को देख रहे थे। किट्टी पिंटू को अपना शिकार बनाने की फिराक में थी तो पिंटू सतर्क निगाहों से पास की जमीन में एक बिल को देख चुका था ताकि किट्टी बिल्ली उस पर झपटे तो वो अपनी जान बचा ले। और अचानक मुंह से लात टपकाती किट्टी ने पिंटू पर छलांग लगा ही दी, पर पहले से मुस्तैद चाक चौबंद पिंटू ने पास के बिल की ओर छलांग लगा दी। लेकिन यह हलचल अप्पू राजा से छुपी नहीं रही और वो जोर से चिंघाड़ा, रुको। अप्पू राजा की चिंगाड़ इतनी तेज थी कि सभी जानवरों की निगाह पहले अप्पू राजा और फिर उसकी निगाह का अनुसरण कर किट्टी की ओर उठ गई। किट्टी उस बिल के समीप खड़ी थर-थर कांप रही थी जिसमें पिंटू चूहा घुस गया था। इधर आओ, अप्पू राजा ने किट्टी से कहा। किट्टी आगे पहुंची तो अप्पू राजा ने पिंटू चूहे को भी पुकारा, तुम भी बिल से बाहर निकल आओ। आओ आगे। छोटे चूहे पिंटू बिल से निकल आगे पहुंच किट्टी बिल्ली के समीप खड़ा हो गया। तुम्हें मालूम है कि अभी हमारे राजा ने हमें क्या सुनाया? आप सभी ने सुना? नहीं, किट्टी ने सिर झुका दिया। इसका मतलब है हमने कहा आज से कोई जानवर किसी का शिकार नहीं करेगा। तुम भी किसी चूहे को
अपना शिकार नहीं बनाओगी? जी महाराज, किटी सिर झुकाकर बोली। लेकिन हमें कैसे विश्वास हो कि तुम भविष्य में किसी चूहे का शिकार नहीं करोगे? अप्पू राजा ने पूछा। इसके लिए मैं आपके हर आदेश का पालन करने के लिए तैयार हूँ, किट्टी ने कहा। तुम्हारी शादी हो चुकी है? तुम्हारा कोई अपना बिलवा है? अप्पू राजा ने पूछा। नहीं, किट्टी ने कहा। और तुम बताओ छोटे चूहे, क्या तुम्हारी शादी हो चुकी है? अप्पू राजा ने पिंटू से पूछा। नहीं, पर एक बड़ी सुंदर चूहिया को पटाने की कोशिश कर रहा हूँ, वो मान जाएगी तो उससे शादी कर लूंगा, पिंटू चूहे ने कहा। अब उस चूहे को भूल जाओ, अप्पू राजा ने कहा। आज से इस मंगलवन में हम तुम्हारी शादी इस बिल्ली से करवाएंगे और तुम दोनों विंध्याचल पर्वत की ओर वो जो गुफा दिख रही है, पति पत्नी बनकर उसमें रहोगे। वो गुफा पेड़ों के उस झुरमुट के पास ही है जिसमें हम और हमारी पत्नी अप्पी रानी रहते हैं। हम चाहते हैं तुम दोनों इस मंगलवन में एक आदर्श प्रस्तुत करो कि चूहे बिल्ली जैसे दो दुश्मन भी मंगलवन में एक साथ रह सकते हैं। याद रहे, किसी ने भी हमारी आज्ञा की अवहेलना की तो हम उसे अपने पांव तले कुचल देंगे और 1 महीने बाद तुम दोनों हमारे सामने उपस्थित होकर हमें बताओगे कि तुम दोनों एक साथ कैसे अपने दिन व्यतीत कर रहे हो। हर महीने की आखिरी दिन हम हमेशा ऐसी ही सभा का आयोजन किया करेंगे और उसमें सभी समस्याओं का समाधान किया करेंगे। जंगल के राजा का आदेश था। न किट्टी बिल्ली की विरोध की हिम्मत हुई और न ही पिंटू चूहे के हलक से कोई आवाज निकली। फिर अप्पू राजा ने डुगडुग बंदर को आवाज दी कि फौरन चूहे बिल्ली की शादी का प्रबंध किया जाए और फिर सभी बंदरों ने अन्य जानवरों के साथ मिलकर मंगलवन को सजा दिया और कालू भालू ने पंडित बनकर चूहे बिल्ली की शादी करवा दी। शादी के हर मंत्र में बिल्ली और चूहे दोनों को ये प्रण करना पड़ा कि दोनों एक दूसरे का भली भांति ख्याल रखेंगे और कभी भी एक दूसरे को हानि नहीं पहुंचाएंगे और सदा प्यार से रहेंगे। शादी तो हो गई, लेकिन जब किट्टी और पिंटू दाम्पत्य जीवन बिताने के लिए विंध्याचल की गुफा में पहुंचे तो पिंटू ने किट्टी से कहा, देखो किट्टी रानी, अब तुम मेरी पत्नी हो, मैं तुम्हारा पति, और ये तुम भी अच्छी तरह जानती हो कि पति की आज्ञा का पालन करना पत्नी का धर्म है। किट्टी को आया गुस्सा और उसने झपटकर पिंटू को अपने मुंह में दबोच लिया। पिंटू चिंचियाया, राजा जी बचाओ। किट्टी ने तुरंत उसे मुंह से निकाल दिया और बोली, वैसे राजा जी तुझे बचाने यहाँ नहीं आने वाले, फिर भी मैं तुझे नहीं मार सकती, नहीं खा सकती। मैं अप्पू राजा के पांव तले कुचलकर मरना नहीं चाहती। ये हुई न समझदारी की बात, पिंटू खुश होकर बोला। तो आज से मैं तुमसे डरना बंद कर दूं, तुम्हें भी मुझसे डरने की कोई जरूरत नहीं। ओए पिद्दी, किट्टी गुर्राई, मैं नहीं तुझसे डरने वाली। ठीक है, पर हम पति पत्नी हैं, हमें एक दूसरे से प्यार तो करना चाहिए। आखिर हमें हमेशा एक साथ रहना है। और मैं ये बात इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि मैं मर्द हूँ और मैंने सुना है शादी के बाद पत्नी तो शर्माया करती है, पति को ही निसंकोच होना पड़ता है। लेकिन किटी, मेरी ये पहली शादी है और वो भी किसी चूहिया से नहीं, तुमसे, एक बिल्ली से। तो मेरी समझ में नहीं आ रहा कि मैं तुम्हें कैसे प्यार करूं। पिंटू ने गंभीरता से पूछा। ऐसा कर, मेरे मुंह में आकर बैठ जा, मैं तुझे खाऊंगी नहीं, किटी ने कहा। नहीं, पिंटू घबराकर बोला। बेशक तुम अप्पू राजा के पांव तले कुचले जाने का डर जता रही हो, पर गलती से भी तुमने जरा जोर से मुंह दबा दिया तो मैं मर जाऊंगा। ऐसा करता हूँ, तुम जमीन पर उल्टी लेट जाओ, मैं तुम्हारे पेट पर जरा गुदगुदी करता हूँ। मुझे गुदगुदी बिल्कुल पसंद नहीं, किट्टी गुर्राई। और फिर रोज ही साथ रहते हुए भी एक दूसरे से दूर रहते पिंटू और किट्टी के दिन गुजरने लगे। रोज दोनों अपने अपने भोजन की तलाश में निकलते और पेड़ के फल खाकर शिप्रा नदी का स्वच्छ जल पीकर दिन गुजारते रहे। कभी कभी किट्टी के मन में लालच पैदा हो जाता कि आज तो इस चूहे का भोग लगा ही लूं, पर चंट चिंटू से तत्काल अप्पू राजा के पांव तले कुचले जाने की याद दिला देता। आखिरकार उन्हें साथ रहते 1 महीना हो ही गया। इस तरह 1 महीने तक एक चूहा और एक बिल्ली एक साथ रहे। ऐसा किसी जंगल, किसी वन के इतिहास में पहले कभी नहीं हुआ था। 1 महीने बाद जब फिर अप्पू राजा का दरबार लगा तो किट्टी और पिंटू सबसे आगे आगे खड़े थे। हाँ बिल्ली और चूहे, तुम्हारा पारिवारिक जीवन कैसा चल रहा है? अप्पू राजा ने पूछा। मत पूछिए महाराज, पिंटू रुआसा होकर बोला। हर समय जान सांस में अटकी रहती है,
रात को ठीक से सो भी नहीं पाता कि कहीं बिल्ली के पेट में न चला जाऊं। आंखों के सामने अपना भोजन, अपना शिकार होते हुए भी बहुत बार मुझे भूखे ही सोना पड़ता है महाराज, क्योंकि मैं आपके पांव तले कुचले जाने से डरती हूँ। मुझे इस चूहे के साथ नहीं रहना। मेरी शादी तो किसी बिलवा से करवा दीजिए। किट्टू बिल्लू भी आंसू बहाते हुए बोला, मुझे भी अपनी दोस्त चूहिया से शादी करनी है। पिंटू चूहा गिड़गिड़ाए। अप्पू राजा सोच में पड़ गए। तभी भालू पंडित विनम्र स्वर में बोला, यदि आपकी आज्ञा हो तो मैं कुछ कहूँ महाराज। हाँ हाँ कहो, अप्पू राजा ने कहा। आप अपना आदेश वापस ले लीजिए महाराज। बिल्ली और चूहे की शादी भी रद्द कर दीजिए। आपके आदेश के कारण मंगलवन के बहुत से मांसाहारी प्राणी भूखे मरने लगे हैं, बहुत से कमजोर हो गए हैं, बहुत से छोटे जानवरों की संख्या बहुत ज्यादा हो गई है और मांसाहारी जानवर कम होते जा रहे हैं। प्रकृति और भगवान ने जिसके लिए जो नियम बनाए हैं उन्हें वैसे ही चलने दीजिए। अप्पू हाथी राजा सोच में डूब गए। कुछ देर बाद वो गंभीर स्वर में बोले, अपनी पत्नी के प्रेम के कारण शायद हमने प्रकृति और भगवान के नियम और कानून में अनावश्यक दखल दिया था। हमें चूहे और बिल्ली की शादी रद्द करनी है और अपना पुराना आदेश वापस लेना है। अब हम हर जानवर को अपना मनचाहा भोजन कर सकता है। जैसे ही अप्पू राजा ने अपना आदेश वापस लिया, किट्टी बिल्ली ने पिंटू चूहे पर झपट्टा मारा और पहले ही सतर्क पिंटू शीघ्रता पूर्वक पास के बिल में घुस गया। और दोस्तों, चूहे बिल्ली की ये भाग दौड़ अब तक जारी है। प्रकृति के नियमों और ईश्वरीय विधान में बदलाव इंसान के बस की बात नहीं है, इसलिए हमें परिवर्तन के हर कदम को बहुत अच्छी तरह सोच विचार करके ही उठाना चाहिए। कहीं ऐसा ना हो कि ईश्वरीय विधान और प्रकृति के नियम बदलने के प्रयास में हम कुछ अनुचित कर बैठे।